नटून जी प्लीज पिक अप द कॉल। मिस्टर नटून बोस प्लीज आपका फ़ोन आया है। थोड़ी सी टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करो। नटून जी प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज अपना फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। नटून जी प्लीज पिक अप द कॉल। थोड़ी सी टाइम निकाल कर फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। नटून जी प्लीज पिक अप द कॉल प्लीज।